नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आर्ट एंड टेक गुरुजी में। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Redmi Note 5 की, जो कि मैंने mi.com से ऑर्डर किया था। ठीक है ना, तो मुझे ये डिलीवर हो चुका है। तो काफ़ी शानदार स्मार्टफोन है दोस्तों। इसकी स्पेक्स की बात करें तो ये देखिए मेंशन की हुई है, जिसमें आपको 5.99 की डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि 18:9 डिस्प्ले और फुल HD प्लस है। ठीक है ना, आपको सेल्फी कैमरा मिलता है विथ LED फ्लैश के साथ। सॉफ्ट लाइट इसमें दी गई है। 4000 mAh की बैटरी दी गई है और स्नैपड्रैगन का 625 प्रोसेसर दिया हुआ है, जो कि Redmi Note 4 में भी यूज़ हुआ था। ठीक है ना, तो प्रोसेसर पुराना ही है, पर बाकी लुक नया है। ठीक है ना, और गोल्ड कलर में ये है और 332 GB इसका स्टोरेज है। तो चलिए, कुछ इस टाइप में आपको देखने को मिलता है। तो इसे ओपन कर लेते हैं। इस तरीके से ये ओपन होता है। ठीक है, तो इस तरीके का आपको बॉक्स देखने को मिलता है। पहले MI में आपको बैक कवर देखने को नहीं मिलते थे, पर आजकल बैक कवर आने लगे हैं। तो इस टाइप का आपको इसमें बैक कवर देखने को मिलता है, जो कि Redmi 5 में भी आपको देखने को मिला था। अभी पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो आप चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ इस टाइप का आपको हैंडसेट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी प्रीमियम फीलिंग इसमें आती है। ठीक है ना, तो चलिए इसको बूट कर लेते हैं। तो mi.com, ठीक है ना, तो ये आपको पीछे 12 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, ड्यूल LED फ्लैश है और फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को आपको बैक में मिल जाता है। 4000 mAh की बैटरी इनबिल्ट दी हुई है। ठीक है ना, वॉल्यूम रोकर और पावर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। 5 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है। ठीक है, तो ये ऑन हो चुका है। देखिए, कुछ इस टाइप का आपको फर्स्ट लुक देखने को मिलता है। ठीक है, तो कैमरे की बात करें तो कैमरा फोकस ठीक ठाक कर लेता है अभी तो। ठीक है, और हम सैंपल चेक करेंगे, फिर आपको बताएंगे कैसा क्या कैमरा इसका परफॉर्म करता है। ठीक है, तो इसे बैक करते हैं। 5.99 की फुल HD डिस्प्ले दी गई है। अगर Redmi 5 आप लेना चाहते हैं तो 1000 रुपये एक्स्ट्रा करके आप इसको भी देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फ़ोन है ये भी। ठीक है ना, डिस्प्ले भी बड़ी है, तो प्रोसेसर भी आपको ठीक ठाक इसमें मिल जाता है 625। ठीक है ना, तो चलिए सेटिंग की ओर चलते हैं। अबाउट डिवाइस में तो इसमें नोवट दिया हुआ है 7.1.2। ठीक है ना, और एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच इसमें 12वें महीने का दिया हुआ है। MI ग्लोबल 9.2 पर ये रन करता है। 3 GB रैम है और 32 GB स्टोरेज में से आपको 23 GB फ्री देखने को मिल जाता है। ठीक है, और इसकी डिस्प्ले की बात करें तो दोस्तों काफ़ी शानदार व्यूइंग एंगल से हमको देखने को मिल जाते हैं। देख सकते हैं आप, यहाँ से भी देख लीजिए, यहाँ से भी काफ़ी शानदार डिस्प्ले इसकी दी गई है। ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम आप इसमें नहीं आएगी। देखिए, काफ़ी शानदार लुक इसमें हमको 18:9 का एस्पेक्ट रेशो है। तो देखिए, काफ़ी बिल्कुल एजेस दी गई हैं। ऊपर आपको 5 मेगापिक्सल का और नीचे आपको USB केबल मिल जाती है चार्जिंग के लिए। ठीक है ना, और ये माइक्रो USB दी हुई है। इसमें टाइप सी का उपयोग नहीं किया गया है। नीचे आपको लुक भी काफ़ी शानदार देखने को मिल जाता है। माइक्रोफोन और स्पीकर नीचे दिए हुए हैं। ठीक है ना, तो ये हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है। तो इसमें आप एक सिम और एक SD कार्ड का यूज़ कर सकते हैं या 2 सिम यूज़ कर सकते हैं। ठीक है ना, तो लुकिंग वाइज तो ठीक है दोस्तों। 3.5 mm जैक आपको ऊपर देखने को मिल जाता है। IR ब्लास्टर है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। मिड रेंज में भी IR ब्लास्टर हमको Xiaomi के फ़ोनों में देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, ये थी कंप्लीट इसकी अनबॉक्सिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से लाइक कीजिए, और आगे इसका और रिव्यू देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
इस एसेसरीज की बात की जाए तो यूज़र गाइड देखने को मिल जाती है आपको, ठीक है। इस टाइप की यूज़र गाइड मिल जाती है। और ये जगह डिपार्टमेंट खाली दिया हुआ है। और एक चार्जिंग के लिए केबल मिल जाती है और सिम टूल ये नीचे दिया हुआ है, ठीक है। और चार्जर देखने को हमको मिल जाता है। चार्जर है जो कि एक नॉर्मल चार्जर दिया हुआ है, ठीक है ना, कोई फास्ट चार्जिंग के लिए सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। तो ये बॉक्स में आइटम आपको देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया जरूर से वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं, ठीक है ना। तो बाकी का इसका फुल रिव्यू देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।